चालू दे भाई. ओय घर बेटा. हा आता करा नाही बुवा आपला आपला लक्झरी गाण डॉक्टर बरोबर झालंय पकड़ो फोटो वीडियो निकाला तुम्हारे भी चले बड़ा जगता मांगता ना. हाँ नहीं ऐसा कुछ नहीं. भैया भाई को नाम तो होना नहीं भाई मेरे ड्राइवर कंडक्टर अच्छे क्या बरोबर है कि नहीं ये ऑन फोटो भेज रहे भाई सिस्टम अगर लागू हो गया ना बहुत अच्छे हो जाएंगे नारे सब निकल लग जाएंगे बरोबर है कि नहीं. मेरे को आने का है ना दो मारो तीन मारो दो मारो तीन मारो कंटिन्यू होना अभी तब मजे आएंगे. अभी मैं इनका नाम क्या दादा का नाम सीट भी बहुत अच्छा है. हाँ मैं 2 ट्रिप मारा हूँ उसका नाम संजू वो ग्रुप के भी सब ऑफिस का संजय से मेरा तो ये 2 ट्रिप का पैसा भाई के ना हो मैं वो 90 पे जाए ना. हाँ ना वो उसका नाम इकबाल ना मन डॉल्फिन छोड़ दिया. नहीं वो दूल्हा का हाँ कुछ भी बता था तुम अपन 30 मिनट में डाला था नहीं चैलेंज का डाला था ना मेरी जब मैं डाला मैं घर से रुपया लाता नहीं. हाँ नहीं चेक कर लो मेरे चोरी करेंगे ना नहीं चोरी करना नहीं हो. नहीं मुंह से वही मांग बोला लेना. था. अपना कैसा चोरी करेंगे ना अपन जब कमाते क्या अपना जो कमाते पैसा अपने घर वाले खाते अपना बच्चा खाता अपने घर वाले पिताजी माँ वो खाते. तुमको ऐसा पैसा खिला के फिर अपनी मेहनत करके क्या फायदा. 100 रुपये कितने कम करें 2 रोकड़ी में 100-150 रुपये क्या फायदा उससे फिर अपनी मेहनत का खाने वाले कौन है. और ड्रावर भी आके पड़ते वो जब तो कोई ड्रावर अच्छा रहता है कोई बुरा रहता है उनसे कुछ अपना लेना देना नहीं. पूनम काका यार यहाँ से 600 रुपये के लेके जालता 600 का भी हिसाब दे दिया उधर से आया 25 उसका भी हिसाब भाई इतना करता बोले खाने का इतना वो तो पकड़ा नहीं इधर का इसमें क्या होता है तुम्हें कौन सा क्या भी नहीं वो छोटी वाले का भी घुसते हैं. मैं क्या बड़ा वो टायर लेके चल जाओगे. हाँ लेके चल जाओ अपना कम हो जाएगा है ना. हाँ ना